फ्रेंड्स अज आप बनाने वाले हैं एक बर्ड तो तुसी देख लो किवें बनानी है। सब तो पहले आप टू कर लेना वा, फिर टू करने तो बाद आप आए कर लेना, फिर आप आए बना देना वा, फिर आप आए लेके इतने आए कर देना, फिर आप आए करने तो बाद फिर आप चौंज बना देनी, फिर आइस बना देनी है। आइस बनाने तो बाद आप फिर बनाने हैं पैर। तो अपनी बर्ड तो बन गई। हुण मैं करने वाला मैं ये अंदर कलर्स। तो मैं सब कर लाऊंगा फिर बाद मेरा। तो सब तो पहले मैं लाऊंगा ब्राउन कलर। तो अपना ब्राउन कलर हो गया वा, पर थोड़ा इधर उधर हो गया। मैं वो बाद चो ठीक कर दूंगा, थोनों दिखाऊंगा बाद चो। तो फिर उदू बाद हुण चंज रह गई है। फिर उदू चंज बना दा बता। तो फिर उदू बाद मैं लाऊंगा येलो कलर। देखी चुजोल ना जावे हाथ च रख। येलो कलर लेने तो बाद में येलो कलर ले लूंगा ब्रश से, फिर मैं कारण लगूंगा पर अपनी आए हो गए बेकार थोड़ा जा। हुण की हो और मैं उन्हें सही कर देना। ना कर ला पे सही हूं। फिर मैं मान कर लूंगा। नहीं आए नहीं हुण सही। चल मैं पढ़दी हूं। तू मैनू पढ़ा सारा तेरे छां आ गई। छड़ दे तू। चल मार्कर ले। मार्कर लेने तो बाद मैं उत्थे उत्थे आउटलाइन कर देना वा पेंट दे उत्ते, जिथे जिथे आपां कीता होया सी ड्रॉ उत्थे मैं कर दित्ती है। फ्रेंड्स आज हुणी मैं लेके आया, तो 2 मिनट वेट करो। फ्रेंड्स मैं बड़ा मार्कर लेके आ गया मैं। हाँ मैं इतना आउटलाइन कर दा मैं इतने भी करती, फिर मैं चांद नू करूँगा। बस गलत हो गया। नहीं ठीक आ। चल ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਠੀਕ ਲੱਗਦਾ ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਲੱਗਦਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਤਾਂ ਜਮਾ ਠੀਕ ਆ। ठीक है चल फिर मैं पोला चला पोला उन्हें तिखा चलो। चल फिर उस बाद मैं आए कर देना वा। हाँ फिर उस बाद मैं एनू भी आए कर देना। ठीक है। फिर इत्थे उमें कर देना। जी थोनों साडी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर दो। अपनी वीडियो तो बन गई, हाँ मैं पाऊँगा। पेंटिंग भी होगी मेरी तो पेंटिंग भी होगी। पेंटिंग सेट से रहना मैं ना पापा बोर्ड तो ड्रॉ होगी।